अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। सुबह सुबह का टाइम है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ग्राउंड में माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वो जॉगिंग करते हैं, सुबह सुबह एक्सरसाइज करते हैं। चाइनीज़ लोग तो सुबह सुबह, जैसे हमारा फ़र्ज़ है कि उठ के हमने नमाज़ पढ़नी है 5 बजे, तो इन लोगों पे ये फ़र्ज़ है कि उठ के इन्होंने एक्सरसाइज करनी होती है। तो और उससे वाकई बॉडी और माइंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश रहता है। अगर आप यहाँ पे 4:30 भी सुबह के टाइम नीचे चले जाए ना, तो आहिस्ता आहिस्ता से लोग जमा होना शुरू हो जाते हैं, जो बहुत ही मज़ेदार से सुबह का भी जो इनका माहौल होता है बहुत ही फ्रेश होता है, रिफ़्रेशिंग होता है और इनको देख के बहुत ज़्यादा इंसान को ना मोटिवेशन मिलती है। सुबह सुबह वैसे मैं कैमरा फजर के टाइम तो कभी नहीं उठाती, क्योंकि एक तो मूड नहीं होता और एक फिर कैमरा उठा लो, फ़ोन उठा लो, तो फिर बाकी काम नहीं होते। सो इस वजह से जो है बस आज जो है पता नहीं क्यों मैंने सोचा कि आप लोगों को दिखाऊं कि ये जो ग्राउंड है ये जैसे कि पीछे कुछ चीज़ों में लॉकडाउन चल रहा था, ये बंद था, तो अब ये खुला है। तो मुझे भी जब ग्राउंड बंद था तो यहाँ से देख के बहुत ज़्यादा ना ऐसे घुटन सी उलझन फ़ील होती थी कि पता नहीं सब दुनिया कहाँ चली गई है और लोग नज़र नहीं आ रहे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब ग्राउंड खुला है तो मैं भी यहाँ से देखती रहती हूँ लोगों को, तो मोटिवेट होती रहती हूँ। और ये है कि थोड़ा आई फ़ील है कि जैसे कि थोड़ी रौनक लगी रहती है ना, तो दुनिया भाई दुनिया जो है वो लोगों से ही है। तो बस अल्लाह पाक सबको सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। तो जी नाश्ता वगैरह आपने देखा कि हमने नाश्ता कर लिया है। जो मैंने चिकन बिरयानी बनाई थी और थोड़ा-सा आलू रायता पड़ा हुआ था, वही खाया है हमने। और उसके साथ जो है चाय, बल्कि मैंने खाई है, हस्बैंड तो सुबह रोटी खाते हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही थी पकोड़े, तो पकोड़े जो है सालन उसके बाद मैंने तैयार किया था हांडी, तो उसके लिए मैंने बनाई थी कड़ी पकोड़ा। अच्छा जी, तो पकोड़े जो है वो अगर आप इस रेसिपी से बनाएं तो ट्रस्ट मी दे गोना बी रियली टेस्टी। यहाँ पे मैंने सिंपली सिर्फ आलू काट के डाले हैं। इसमें मैंने डाला है चाट मसाला, चिकन टिक्का मसाला, लाल मिर्च, नमक, और यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ सूखा धनिया। एंड अब यहाँ पे हम लोग इसमें बेसन ऐड कर देंगे। बेसन डालने के बाद मैं जो है इसमें थोड़ा सा पानी हस्बे ज़रूरत के करीब में शामिल कर दूँगी और अच्छी तरह से मिक्स कर ले। एंड ट्रस्ट मी, अगर आप यही चीज़ें डाल के ट्राई एक बार करके देखें, बहुत ही मज़ेदार होगा। चिकन टिक्का है, इसमें चाट मसाला है। आई नो साउंड्स रियली वियर्ड, शायद सुनने में लग रहा होगा कि पकोड़ों में, लेकिन ट्रस्ट मी टेस्ट उतना ही मज़ेदार होता है। तो इसमें है चिली पाउडर, रेड चिली पाउडर, और साथ में नमक और सूखा धनिया। एंड बहुत मज़ेदार बनते हैं इस तरह के पकोड़े। तो पानी डाल के मैंने क्या करना है, इनमें अच्छा सा बैटर बना के मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद अराउंड 10 से 20 मिनट जो है इसको रेस्ट करने दें, ताकि मसाला अच्छा सा मिक्स हो जाए ना। तो ये देखिए अभी भी ऑलरेडी जुड़ने के लिए तैयार है, लेकिन थोड़ा सा इसको रेस्ट दिया था। और फिर उसके बाद मैंने जो है थोड़े थोड़े पकौड़े डाल के फ्राई किए। दूसरी साइड पे मैं तड़का तैयार कर रही हूँ कड़ी के लिए, और कड़ी हमारी रेडी हो गई है। फ्लेम मैंने लो कर दी थी। तो अब मैं इसमें पकौड़े डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और अगर आपको कड़ी पकोड़े की रेसिपी भी चाहिए तो वो रेसिपी भी जो है मेरे चैनल पे मौजूद है। लिंक मैं उसका ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। अगर आपको देखना हो कि मैं किस तरह बनाती हूँ, तो आप वो रेसिपी फ़ॉलो करके, अगर आपने बनानी है तो वो भी आप रेसिपी फ़ॉलो करके बना सकते हैं, विच इज़ क्वाइट ईज़ी। और तड़का जो है मुझे सिंपल ज़्यादा पसंद है। मतलब कि तड़के में कुछ लोग होते हैं ना, कड़ी पत्ता और पता नहीं ये क्या क्या डालते हैं। टेस्ट आता है नो डाउट, बट देन आई डोंट नो व्हाई मुझे ज़्यादा गार्लिक या ज़ीरे का तड़का जो है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। गार्लिक का जब आप इसमें तड़का लगाए ना, तो इसका जो स्मेल है और इसका जो टेस्ट है वो इतने मज़े का होता है कि उसका कोई जवाब नहीं है। अच्छा, तो इसके साथ जो है आप लोग इसको रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। मोस्टली जब कढ़ी बनती है ना, तो वो कहते हैं ना कि हम लोग वो चूरी बना के खाते हैं, तो उसमें बहुत मज़ा आता है। तो आप लोग मुझे बताएं कि कुछ लोग नहीं पसंद करते, तो अगर आप लोगों को, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आप जब कढ़ी खाते हैं तो रोटी के साथ, सालन के साथ, जैसे हम नॉर्मली लगा के खाते हैं वैसे निवाला लेते हैं, या फिर आपको कढ़ी के साथ चूरी बना के खाने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो हमारे तो यहाँ पे कुछ लोग, इवन फैमिली में ख़ुद भी कितने कितने बड़े हो जाए ना, तो नहीं भाई चूरी के साथ ही खानी है, कढ़ी में बहुत मज़ा आता है। तो आज मैंने किया था, मैंने कहा कि चावलों के साथ इसको ट्राई करूँगी, तो मैंने चावल भी साथ बॉईल किए थे एंड वाकई उसके साथ भी बहुत मज़ेदार टेस्ट बना था। वरना मुझे चावल और कढ़ी चावल मुझे इतना ख़ास टेस्ट शुरू में नहीं लगता था। एक दो बार ट्राई किया, मैं रोटी के साथ ज़्यादा खुश होकर खाती थी, बट आई थिंक चावल के साथ भी उसका टेस्ट इतना बुरा नहीं है। तो अच्छा जी, तो काम वगैरह सब कर लिया था। आज जो है हम लोग निकले हैं बाहर थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए, बिकॉज़ इट वाज़ वे टू बोरिंग, और चाइनीज़ न्यू ईयर की हॉलीडेज़ चल रही थी। काफ़ी ज़्यादा बाहर भी रश था, क्योंकि लोग छुट्टियाँ हैं तो ऑब्वियसली लोग बाहर आ जा रहे थे। और यहाँ पे
गार्डन्स वगैरह और कुछ चीज़ें जो हैं वो गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट की थी कि जो है चाइनीज़ न्यू ईयर के वो खोल देंगे। लेकिन ये है कि लोगों को ख़ुद अपनी एहतियात करनी होगी। तो वही बात है भी, सब कुछ बंद रख के भी जो है निज़ाम नहीं चल सकता, दुनिया का मुल्क का निज़ाम नहीं चलता। तो बस अपना ख़याल खुद ही रखें, सैनिटाइज़ करते रहे अपने हाथ वगैरह, और इसी के साथ साथ मास्क वगैरह पहनी रखें, और बस अल्लाह पाक ही हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। दुआ पढ़ के घर से ज़रूर निकला करें, इससे काफ़ी ज़्यादा आप लोग प्रोटेक्शन में रहते हैं। मैं तो इस चीज़ को बहुत बिलीव करती हूँ। और ये जो वायरस के लिए भी दुआ बताई गई है, जो वायरस आया था तब ये जो दुआ बताई गई थी, तब मैं वो भी दुआ जो है खुद पे पढ़ती हूँ, और बच्चों पे भी जो है दम करती हूँ पढ़ के। और आई थिंक घर से जब भी निकले ना, तो बस आयतल कुर्सी या इस तरह की कोई भी आप अगर अल्लाह की कलाम पढ़ लें, तो वही ओबियसली आई बिलीव कि उसमें आप अल्लाह पाक की प्रोटेक्शन में रहते हैं। और बाकी आप सब अल्लाह पे छोड़ दें, बाकी जो होगा वो जो है हमारे नसीब में होगा वही होगा। तो यहाँ का वेदर भी बहुत अच्छा था। तो हमने इंसिस्ट किया हस्बैंड से कि हमने ना यहाँ से बोट लेके फेरी लेके वही प्लान किया हम लोग यहाँ से दूसरे आइलैंड पे जाएं। बट देन टाइम शॉर्ट था, तो फिर हमने सोचा कि अभी वी आर नॉट रियली रेडी, सडनली प्लान नहीं कि करना कि हम लोग इस तरह अचानक जाएं। और दूसरी साइड पे तो हमने सोचा कि कहीं प्लान करके आएंगे ना, तो ज़्यादा फैमिली होगी तो फिर हम लोग इकट्ठे चलेंगे तो मज़ा आएगा। तो फ़िलहाल के लिए बच्चों के लिए जो है मैंने फ़िलहाल यहीं पे हम लोग थे पार्क वगैरह में, फिर यहाँ से हमने खाना वगैरह लिया तो खाया था। टू बी वेरी ऑनेस्ट, यहाँ पे इतना ज़्यादा कोई है नहीं खाने का सिस्टम। जब भी आप बाहर आए तो आई सजेस्ट के घर से ही इंसान बना के लेके आए, क्योंकि ऐसी जगह पे जब हम आ जाते हैं फिर आसपास कोई चीज़ होती नहीं है, और अगर होती भी है तो वो हलाल नहीं होती, विच इज़ अ रियली बिग ट्रबल। हांगकांग में ये बहुत बड़ा मसला है कि खाने का जो है आपको एक तो हलाल चीज़ मिलती नहीं है, एक तो दूसरा ये है कि एक ही चीज़ खा खा के इंसान बोर हो जाता है। फिर यहाँ पे बस बन बर्गर ब्रेड ही रह जाता है। बर्गर वो अगर मैकडोनल्ड्स करीब है तो आप लोग सिर्फ उसमें भी क्या खा सकते हैं, ज़्यादा फ़िश बर्गर खा सकते हैं, विच इज़ फिलेट ऑफ फ़िश। तो बस यही है, यहाँ पे खाने के हालात बहुत बुरे हैं। अगर आप यहाँ पे रहते हैं तो आपको पता होगा। अगर तो आप लोग ऐसी साइड पे जैसे काउलन साइड और दूसरी तीसरी ना, तो वहाँ पे हाँ थोड़े से ऐसे इंडियन एशियन इस तरह के रेस्टोरेंट्स हैं, लेकिन हर जगह पे आपको उसकी फैसिलिटी जो है वो बिल्कुल मौजूद नहीं होगी। बहुत कम जगह ऐसी हैं जहाँ पे खाना जो है अच्छा मिलता है। तो यहाँ पे जो है बच्चे काफ़ी ज़्यादा खुश हो गए थे, क्योंकि हम लोग निकले भी काफ़ी टाइम से है ना, तो ये जो चीज़ें भी देख रही थी तो इतनी एक्साइटेड होकर देख रही थी। और फिर हमने कहा कि चलो थोड़ा बच्चों का माइंड फ्रेश हो जाएगा। तो जब हम घर भी आ रहे थे तब भी कहती हैं कि ये क्या इतनी जल्दी हम घर जा रहे हैं, हालांकि हम लोग 3-4 घंटे तो बाहर रहे हैं। फिर ये है कि उससे ज़्यादा अगर हम रहें ना, तो बच्चे हैं छोटे हैं, और जो छोटी वाली है वो चल चल के थक जाती है, एंड वो उसको चाहिए होता है कि कोई उसको हम लोग कैरी करें। तो अब इतना हम लोग वॉक करनी होती है, तो इतना उठा के एक बच्चे को उठा के चला नहीं जाता ज़्यादा, क्योंकि माशाल्लाह से ओबियसली वो बड़ी हो रही है। तो ये है कि हमने कहा कि भाई वॉक करो। तो जब हमें लगा कि हम थक चुके हैं, बच्चे सही तरह से बाहर से जो है वो उन्होंने घूम लिया है, तो फिर हमने बोला कि अभी हम घर चलते हैं। लेकिन फिर भी हमने काफ़ी टाइम दिया था, तो अच्छा हो जाता है कि थोड़ी आउटिंग हो जाती है। ज़्यादा दूर हम गए नहीं थे, तो ये है कि बच्चों के साथ इतना दूर जाया भी नहीं जाता, अनलेस हम मेरे साथ जब तक कोई सपोर्ट ना हो मेरी फैमिली की, तो मैं इतना दूर रिस्क लेती भी नहीं हूँ बच्चों के साथ जाने का, क्योंकि बाद में फिर ये होता है कि हमारा ट्रिप बहुत सारा ख़राब होता है, बच्चे तंग करते हैं। और बस बच्चों को ही उन्हीं पे फोकस करो, ख़ुद बंदा कोई इंजॉय नहीं कर सकता। तो बच्चे ना चिड़चिड़े जब हो जाते हैं ना, फिर तो आप भूल ही जाएं कि आप कुछ इंजॉय कर सकते हैं बाहर जाके। तो इंशाल्लाह से मैं सोच रही थी कि अभी इंशाल्लाह से जो है अभी हम और जगह एक्सप्लोर करेंगे, विज़िट करेंगे। ये तो था कुछ चीज़ें जो है चाइनीज़ न्यू ईयर पे ये लोग इस तरह से सजाते हैं, जो बड़े बड़े मॉल्स होते हैं उनके अंदर या फिर उनके बाहर जो है इस तरह की कोई जगह अगर स्पेस हो कहीं पे, तो वो लोग इस तरह के जो है वो चीज़ें वगैरह लगा के चाइनीज़ न्यू ईयर की जो भी ओकेशन हो ना, क्रिसमस हो तो क्रिसमस के रिलेटेड बहुत बहुत प्यारी चीज़ें और बहुत अच्छी डेकोरेशन वगैरह इन्होंने की होती है, हर चीज़ सजाई होती है। तो ये माशाल्लाह से बहुत अच्छी चीज़ है। बाहर की कंट्रीज़ में ये है कि एक तो साफ़ सफाई बहुत ज़बरदस्त होती है, और दूसरा ये कि जो भी आपका ओकेशन होगा उसके हिसाब से आपको डेकोरेशन मिलेगी। तो आप लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं जब आप बाहर जाते हैं ना, तो घर से इंसान ऑलरेडी इतना थका हुआ और मूड फ्रेश करने जाता है, तो अच्छी आउटिंग हो जाती है। चीज़ें देख के चले, थोड़ा सा माइंड बंदे का यहाँ से वहाँ होता है, तो खुश हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो है हम पिक्चर्स ले रहे थे,
और जो छोटी वाली है उसके उसको जो है वो अंदर जाके फ़ोटो लेने थे, उसको बार बार हम बाहर निकाले थे और वो फिर अंदर चली जाती थी। तो बस यही होता है बच्चों के साथ जो है, और फ़ोटोज़ लेने में तो उसको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। बड़ी फिर जो है वो थोड़ी सी पोजिंग करती है, लेकिन छोटी जो है उसको बिल्कुल भी शौक़ नहीं है कि हम लोग जो है वो फ़ोटो के लिए वो खड़ी हो, बिल्कुल भी नहीं खड़ी होती एक जगह भी। तो जी ये है यहाँ के मॉल्स। तो यहाँ पे जो है ये गोल्ड की शॉप है। यहाँ पे डिज़ाइंस तो आपको बहुत ही कम नज़र आएंगे, लेकिन ये है कि अच्छे डिज़ाइंस कम नज़र आएंगे। लेकिन ये कि पता नहीं इन्होंने क्या क्या गोल्ड में, ज़्यादातर इनके एक यहाँ का एक नेशनल आई थिंक फ्लावर है, बोहिनिया फ्लावर। तो ये ज़्यादा ना जो भी डिज़ाइन होगा बस एक फूल में ही होगा। आपको रिंग चाहिए, ईयर रिंग्स चाहिए, नेकलेस चाहिए, ब्रेसलेट चाहिए, आपको ज़्यादा तो वो फूल में ही नज़र आएगा। तो हम लोग ट्रस्ट में हम लोग देख देख के तंग पड़ गए हैं कि और कोई डिज़ाइन नज़र ही नहीं आता। इतने इतने प्यारे डिज़ाइन हैं दुनिया में, लेकिन पता नहीं क्यों। और यहाँ पे तो मुझे नहीं लगता कि 2-3 शॉप्स पे हमने पता किया था कि हम ऑर्डर दे के बनवाएं, तो बहुत कम ये लोग ऑर्डर पे भी बनाते हैं, पता नहीं क्यों। तो जी एनीवेज़ यहाँ पे आप लोग देखें मॉल्स में भी कितना अच्छा इन्होंने सजावट की हुई है। तो हम लोग बस घूम फिर के अपना टाइम ही जो है हम बच्चों को जो बाहर लेके आए वही पूरा कर रहे हैं बच्चों के साथ। तो इट वाज़ क्वाइट रिफ़्रेशिंग और बहुत अच्छा दिन गुज़रा माशाल्लाह। कि घर बैठ बैठ के भी क्या करना होता है, बोर हो जाता है इंसान। लेकिन ये है कि पता नहीं क्यों वैसे वायरस में मेरा इतना कोई ख़ास मूड भी नहीं होता बाहर जाने का, क्योंकि ये आपको पता है बच्चे हैं, छोटे हैं, और ख़ुद को भी जो है अपने आप को बस एक यही है कि हम लोग वायरस के दौरान बाहर ना निकलें। लेकिन अब यार तंग पड़ चुके हैं, हर कोई तंग पड़ चुका है, मतलब 1 साल से ऊपर हो गया है और ये वायरस तो है जो जान ही नहीं छोड़ रहा। बस हम लोग दुआ ही कर सकते हैं अल्लाह पाक से। बस यही दुआ है कि अल्लाह पाक इस बीमारी को जल्द अज़ जल्द ख़त्म कर दें और हम सबको अपने ईमान में रखें और दुनिया का निज़ाम पहले जैसे दोबारा से बेहतर कर दे, क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा दुनिया परेशान है। बस अल्लाह पाक सब की परेशानियाँ दूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी के साथ अपना व्लॉग करती हूँ एंड उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।